एंड चिन्मयी, वेलकम यू ऑल टू माय चैनल चिन्मयीज फिश कॉस। अभी लास्ट वाले वेक्टर के वीडियो में हम लोगों ने पढ़ा था अबाउट वेक्टर एडिशन, लॉज ऑफ वेक्टर एडिशन, ट्रायंगल लॉ, पैरेललोग्राम लॉ, पॉलीगन लॉ। तो आज हम लोग देखेंगे कि उसका प्रैक्टिकल एप्लीकेशन क्या होता है, बेसिकली व्हाट इज द पैरेललोग्राम लॉ एंड हाउ इट इज अप्लाइड इन द प्रैक्टिकल वेज। तो पहले हम लोग देखते हैं फ्लाइट ऑफ अ बर्ड। When a bird flies, it pushes the air with the forces F1 and F2 in a backward direction with its wings W1 and W2. The line of action of these two forces meet at point O. In accordance with Newton's third law of motion, air exerts equal and opposite reactions. So for F1, there is a reaction R1. For F2, there is a reaction R2. Here, both R1 vector and R2 vector are acting at the same point or are drawn from the same point. So, if here we can draw a parallelogram like this, then I can say R1 vector and R2 vector are the two adjacent sides of the parallelogram drawn from the same point O. Then what will be the resultant? The resultant will be the diagonal of the parallelogram drawn from the same point. So here is the resultant in this direction. Here the resultant is in upward direction. That's why the bird can fly upward. Okay? So this one is a flight of a bird in which the parallelogram law is used. Similarly, हम लोग वैसे ही parallelogram law use कर सकते हैं ड्यूरिंग द वर्किंग ऑफ अ स्लिंग, हाउ इट वर्क्स। सपोज ये है एक वाई शेप्ड वुडन फ्रेम टू विच एक रबर बैंड हम लोग लगा देंगे। तो हम लोग जब वो रबर को खींचते हैं, अगर जब हम लोग खींचेंगे तो उस रबर बैंड पे इस तरफ और इस तरफ टेंशन आ जाएगा रबर बैंड पे। देखिए यहाँ पे मैंने दिखाया है टेंशन T1 एंड T2। So accordingly, their line of action, they meet at point O, and also there must be a reaction force. So the reaction for T1 will be R1, and reaction for T2, suppose that is R2. So here again we can use the parallelogram law, and being the two adjacent sides of the parallelogram, here the diagonal drawn from the same point will give me the resultant. So jab log hum yahan se wo jo stone उसे हम लोग यहाँ ऐसे खींच के यहाँ से छोड़ेंगे तो ये वो किस दिशा में जाएगा? R वेक्टर जिस इस डायरेक्शन में जा रहा है तो वो इस डायरेक्शन में मूव करेगा आगे। ठीक है, तो दिस इज द वर्किंग ऑफ अ स्लिंग। यहाँ पे भी हम लोग पैरेललोग्राम लॉ यूज कर रहे हैं। तो नेक्स्ट वी विल डिस्कस अबाउट सम इम्पोर्टेंट फैक्ट्स अबाउट वेक्टर एडिशन। हम लोग ने वेक्टर के बारे में अलग से पढ़ा था, अभी वेक्टर एडिशन के बारे में कुछ इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हम लोग नोट करेंगे। जैसे कि हमारा पहला वाला पॉइंट है कि वेक्टर्स ऑफ सेम नेचर कैन बी एडेड। फॉर एग्जांपल, आई कैन ऐड ए फोर्स वेक्टर विद अ फोर्स वेक्टर इटसेल्फ, बट आई कैन नॉट ऐड द फोर्स वेक्टर विद अ वेलोसिटी वेक्टर और ए मोमेंटम वेक्टर लाइक दैट। एंड द सेकंड पॉइंट इज दैट द वेक्टर एडिशन इज ऑलवेज कम्यूटेटिव। कम्यूटेटिव मतलब ए वेक्टर प्लस बी वेक्टर is equals to b vector plus a vector. आप लोग कोई भी एग्जाम्पल लेके इसे प्रूव करके देख सकते हैं। नेक्स्ट, वेक्टर एडिशन इज एसोसिएटिव। दिस प्रॉपर्टी इज नोन एज कम्यूटेटिव एंड वेक्टर एडिशन इज एसोसिएटिव लाइक दिस। इफ a vector प्लस b vector प्लस c vector इज equals to a vector प्लस B वेक्टर प्लस C वेक्टर, इसे हम लोग कहते हैं एसोसिएटिव लॉ ऑफ वेक्टर एडिशन। अभी जो नेक्स्ट वाला पॉइंट है वो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसमें हम लोग डिस्कस करेंगे रिवर बोट प्रॉब्लम के बारे में। तो रिवर बोट प्रॉब्लम क्या होता है? अ बोट always moves in a direction of resultant velocity. So whose resultant is this? This one is the resultant velocity of
velocity of the boat and velocity of the flow of river. Let's see how can we deal with it. Actually, in this type of problem, two cases arise. First one, when the boat tends to cross the river in the shortest path. And the second one, when the boat tends to cross the river in the shortest time. See, when a boat tends to cross a river in the shortest path. Shortest path hamesha straight line path hi hota hai. Iska matlab, humko jo result aant hai, wo ek straight line path hi chahiye. तो यहाँ पे हमको रिजल्टेंट क्या चाहिए कि द बोट शुड स्टार्ट मूविंग फ्रॉम पॉइंट ए एंड शुड रीच एट पॉइंट बी. ओके, लेकिन आप लोग ये समझ के देखो, ये थोड़ा सोच के देखो कि इस दिशा में हमारा जो रिवर है वो फ्लो कर रहा है इस दिशा में. इसका मतलब रिवर फ्लो का वेलोसिटी जो है वो है वी टू वेक्टर इस डायरेक्शन में. तो अगर एक बोट यहाँ से सीधा जाने की कोशिश करेगा, क्या वो जा पाएगा उस डायरेक्शन में? नहीं. तो अगर वो यहाँ से सीधा जाने की कोशिश करेगा तो वो धीरे धीरे ड्यू टू द फ्लो ऑफ रिवर वो इस साइड को चला आएगा. तो फिर ये स्ट्रेट लाइन पाथ हमें नहीं मिलेगा. तो इसका मतलब हमें अगर शॉर्टेस्ट पाथ निकालना है और शॉर्टेस्ट पाथ के लिए कुछ डाटा हमें चाहिए, तो हम लोग ये अज्यूम करेंगे कि जो बोट है वो ए से निकल रहा है और कुछ इस दिशा में जा रहा है, जैसे कि जो रिवर फ्लो का डायरेक्शन है उसे थोड़ा थोड़ा अपोज करके जा रहा है. सो एज ए रिजल्टेंट ड्यू टू द फ्लो ऑफ द रिवर इट विल रीच एट पॉइंट बी इंस्टेड ऑफ पॉइंट डी. क्योंकि वो इस दिशा में अगर जाएगा तो यहाँ पे तो पहुंच नहीं पाएगा, क्योंकि रिवर के फ्लो के कारण वो धीरे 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 यहाँ से इस दिशा में आके फिर बी पॉइंट में पहुंच जाएगा. तो उसे हम मैथमेटिकली कैसे दिखेंगे? सो ये हो गया ए से डी के दिशा में वो बोट को जाना चाहिए. तो इसे हम लोग ले रहे हैं वी वन वेक्टर, द वेलोसिटी ऑफ द बोट, एंड वी टू इज द वेलोसिटी ऑफ द फ्लो ऑफ द रिवर. सो वी विल गेट द रिजल्टेंट वेक्टर वी, जिसके वजह से जो बोट होगा हमारा पॉइंट ए से निकल के यहाँ पे पॉइंट बी पे पहुंच जाएगा. सो इस डायग्राम से हमें क्या क्या डाटा मिल रहे हैं, जैसे हम लोग ले रहे हैं ये तो एक राइट एंगल ट्रायंगल ही बन गया. तो इन ट्रायंगल ए बी डी साइन थीटा विल बी इक्वल्स टू हाउ मच, पी बाई एच. तो पी हो गया हमारा बी डी डिवाइडेड बाय एच हो गया हमारा ए डी. तो साइन थीटा विल बी इक्वल्स टू वी टू डिवाइडेड बाय वी वन. और ये राइट एंगल ट्रायंगल है तो हम इसमें से निकाल सकते हैं, ऐसे बोल सकते हैं कि वी वन स्क्वायर जो हो गए वो होगा वी टू स्क्वायर प्लस वी स्क्वायर. और आई कैन से वी स्क्वायर इज इक्वल्स टू वी वन स्क्वायर माइनस वी टू स्क्वायर और वी इज इक्वल्स टू रूट ओवर ऑफ वी वन स्क्वायर माइनस वी टू स्क्वायर. और अगर हम यहाँ पे टाइम निकालना चाहेंगे कि शॉर्टेस्ट पाथ क्रॉस करने के लिए उस बोट को कितना टाइम लगा होगा, तो टाइम टी विल बी इक्वल्स टू एस डिवाइडेड बाय बी. सो व्हाट इज बी? बी इक्वल्स टू दिस मच. सो एस डिवाइडेड बाय रूट ओवर ऑफ वी वन स्क्वायर माइनस वी टू स्क्वायर. ओके, नाउ वी विल डिस्कस अबाउट व्हेन द बोट टेंड्स टू क्रॉस द रिवर इन द शॉर्टेस्ट टाइम इंटरवल. इसका मतलब यहाँ पे पानी जा रहा है, मतलब ये रिवर फ्लो का डायरेक्शन है. यहाँ पे एक बोट है पॉइंट ए पे और वो उस साइड पहुंचना चाहता है, लेकिन जल्दी पहुंचना चाहता है. तो फिर अभी वो क्या करेगा? तो पॉइंट ए से वो सीधा सीधा जाना ही शुरू करेगा, लेकिन एज अ रिजल्ट वो तो सीधा नहीं जा पाएगा क्योंकि वहां पे रिवर का फ्लो हो रहा है इस डायरेक्शन में. सो ड्यू टू द फ्लो ऑफ द रिवर एंड द वेलोसिटी ऑफ द बोट देयर विल बी अ रिजल्टेंट वेलोसिटी इन दिस डायरेक्शन. सो इन इसी दिशा में अगर वो जाएगा तो वो जल्दी पहुंच पाएगा उस साइड पे. यहाँ पे जो हम लोग देख रहे थे, यहाँ पे क्या देख रहे थे कि रिवर का फ्लो का डायरेक्शन जो होगा उससे थोड़ा थोड़ा अपोज करके वो बोट जा रहा है. इसे हम लोग बोलते हैं अपस्ट्रीम जाना. अगर यहाँ पे हमको जल्दी पहुंचना है तो बोट को यहाँ पे डाउनस्ट्रीम जाना होगा. तो ए से शुरू करेगा बोट और वो
सीधा जाना चाहेगा. This one is the direction of the boat and V1 vector is the velocity of the boat and V2 vector is the velocity of the flow of the river. So as a resultant of both these vectors, the boat will reach at point D instead of point B. Suppose ये वाला distance जो है, ये x distance है. तो अभी हम लोग इस diagram से क्या निकालेंगे? If BD is equals to x, then tan theta will be equals to V2 by V1, that is equals to, हम लोग लिख सकते हैं x by s. Or if in any question we are asked to find the distance x, that is, अभी मतलब boat को B पे पहुंचना था, लेकिन वो पहुंच गया D पे. अगर question में ये पूछा गया कि वो B के जगह कितने दूर जाके D पे पहुंचा है, तो उस distance हम लोग कैसे निकालेंगे? So x will be equals to SB2 divided by V1. So this is your river boat problem. तो अभी हम लोग पढ़ेंगे सब्ट्रैक्शन ऑफ वेक्टर्स के बारे में. अभी पिछले वीडियोस में हमने वेक्टर एडिशन क्या कैसा होता है वो जान लिया. अभी हम लोग देखेंगे वेक्टर सब्ट्रैक्शन कैसे करेंगे. सपोज मैं ले रही हूँ ए वेक्टर माइनस बी वेक्टर, तो इसे मैं ऐसे भी लिख सकती हूँ, ए वेक्टर प्लस ऑफ माइनस बी वेक्टर. कुछ गलत होगा क्या? नहीं. तो मैं ऐसा बोल सकती हूँ कि the subtraction of vector B from vector A is equals to the addition of negative of vector B with vector A. ऐसे भी मैं बोल सकती हूँ. Suppose मैं ले रही हूँ दो vectors, ये है A vector और ये वाला है B vector. मुझे इन दोनों का subtraction करना है और मुझे ऐसा करना है कि negative of the B vector को add करना है A vector के साथ. तो पहले मैं ले लेती हूँ, यहाँ पे मेरा आ गया ये ए वेक्टर. बी वेक्टर को अगर ऐड करना होता तो मैं ऐसे लिखती बी वेक्टर को, लेकिन अभी मुझे बी वेक्टर नहीं माइनस बी वेक्टर चाहिए, तो मैं क्या करूंगी, इसे नेगेटिव डायरेक्शन में बढ़ा दूंगी. तो ये हो गया मेरा माइनस बी वेक्टर, इसका ठीक ऑपोजिट हो गया मेरा माइनस बी वेक्टर. अभी मुझे ए वेक्टर के साथ इसे ऐड करना है, तो मैं क्या कर रही हूँ, ए वेक्टर को थोड़ा आगे बढ़ा रही हूँ. तो ये हो गया मेरा ए वेक्टर. मैं यहाँ पे पैरेललोग्राम लॉ अभी यूज करना चाहती हूँ. पैरेललोग्राम लॉ के लिए मुझे क्या चाहिए कि द टू वेक्टर्स टू बी एडेड मस्ट बी रिप्रेजेंटेड बाय इट्स टू एडजेसेंट साइड्स. तो यहाँ पे देखिए, ये दो एडजेसेंट साइड्स हो गए इसके, और टू एडजेसेंट साइड्स मस्ट बी ड्रॉन फ्रॉम द सेम पॉइंट. तो एक ही पॉइंट से ये दो वेक्टर्स आ रहे हैं, ए वेक्टर और माइनस बी वेक्टर. तो अभी मैं ये पैरेललोग्राम को कम्प्लीट कर लेती हूँ, तो मुझे अभी ये मिल गया मेरा पैरेललोग्राम. तो व्हाट विल बी द रिजल्टेंट, रिजल्टेंट ही मुझे देगा ए वेक्टर प्लस ऑफ माइनस बी वेक्टर. तो वो रिजल्टेंट मैं कहां से लाऊंगी, द रिजल्टेंट शुड बी ड्रॉन फ्रॉम द सेम पॉइंट एट विच द टू एडजेसेंट साइड्स मीट. सो इसी पॉइंट से मैं अभी अपना रिजल्टेंट ड्रॉ कर लूंगी. तो ये रिजल्टेंट मुझे देगा ए वेक्टर प्लस माइनस ऑफ बी वेक्टर. तो ये क्या हो गया मेरा ए वेक्टर माइनस बी वेक्टर. क्लियर? तो अभी मैं इसका रिजल्टेंट कैसे निकालूंगी, मतलब सब्ट्रैक्शन ऑफ वेक्टर्स के रिजल्टेंट कैसे निकलते हैं. सब यहाँ पे अगर मैं ले रही हूँ ए वेक्टर और बी वेक्टर के बीच का एंगल जो है थीटा, तो व्हाट विल बी द एंगल बिटवीन ए वेक्टर एंड माइनस बी वेक्टर. अगर ये वाला एंगल थीटा हुआ तो ये वाला एंगल क्या होगा, 180 डिग्री माइनस थीटा होगा. तो अभी हम लोग रिजल्टेंट निकालेंगे, रिजल्टेंट के मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन बोथ देखेंगे. मैग्नीट्यूड ऑफ द रिजल्टेंट विल बी ए स्क्वायर, मैग्नीट्यूड ऑफ ए उसका स्क्वायर प्लस मैग्नीट्यूड ऑफ माइनस बी दैट इज बी. सो बी स्क्वायर प्लस 2ab cos, अभी थीटा की जगह हम लोग क्या लिखेंगे, 180 डिग्री माइनस थीटा. 180 डिग्री माइनस थीटा जो होता है वो होता है माइनस cos थीटा. सो ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर माइनस 2ab cos थीटा का रूट ओवर. ये हो गया रिजल्टेंट ऑफ द सब्ट्रैक्शन ऑफ टू वेक्टर्स. अभी हम लोग निकालेंगे व्हाट विल बी द एंगल ऑफ द रिजल्टेंट.
तो एंगल ऑफ द रिजल्टेंट लेने के लिए सपोज मैं ये ले रही हूं कि ये वाला जो एंगल है, ये वाला एंगल है बीटा, दैट इज द एंगल बिटवीन द रिजल्टेंट वेक्टर एंड ए वेक्टर, दैट इज इक्वल्स टू बीटा। तो अभी मैं उसे कैसे निकालूंगी, सो टैन बीटा विल बी इक्वल्स टू बी साइन थीटा की जगह हम लोग लिखेंगे 180 डिग्री माइनस थीटा बाय ए प्लस बी कॉस 180 डिग्री माइनस थीटा। तो ये आ रहा है मेरा बी साइन 180 माइनस थीटा इज साइन थीटा डिवाइडेड बाय ए कॉस 180 माइनस थीटा होगा माइनस कॉस थीटा, तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस बी कॉस थीटा। सब्ट्रैक्शन और वेक्टर के बारे में हमें और भी कुछ चीजें नोट करनी होगी, जैसे कि वेक्टर सब्ट्रैक्शन इज नॉट कम्यूटेटिव, दैट इज ए वेक्टर माइनस बी वेक्टर इज नॉट इक्वल्स टू बी वेक्टर माइनस ए वेक्टर, नॉट कम्यूटेटिव। ऐसे ही वेक्टर सब्ट्रैक्शन इज नॉट एसोसिएटिव, सो ए वेक्टर माइनस बी वेक्टर माइनस सी वेक्टर इज नॉट इक्वल्स टू ए वेक्टर माइनस बी वेक्टर माइनस सी वेक्टर, इसे हम लोग बोलते हैं नॉट एसोसिएटिव। अभी मैं आप लोगों से एक क्वेश्चन पूछने वाली हूं, क्या आप लोग ये बता सकते हैं कि व्हाट इज द रिलेशन बिटवीन ए वेक्टर एंड बी वेक्टर इफ मैग्नीट्यूड ऑफ ए वेक्टर प्लस बी वेक्टर इज इक्वल्स टू मैग्नीट्यूड ऑफ ए वेक्टर माइनस बी वेक्टर, क्या हो सकता है, इसको कैसे हम लोग सॉल्व करेंगे। मैग्नीट्यूड ऑफ ए वेक्टर प्लस बी वेक्टर, इसका मतलब है एडिशन ऑफ टू वेक्टर्स का रिजल्टेंट, उसका मैग्नीट्यूड क्या होता है, क्या होता है रूट ओवर ऑफ ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस 2ab cos थीटा। अभी जो सब्ट्रैक्शन हुआ है वेक्टर्स का, उसका रिजल्टेंट का मैग्नीट्यूड क्या होता है, अभी अभी हमने निकाला, वो होगा रूट ओवर ऑफ ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर माइनस 2ab cos थीटा। अभी मैं बोथ साइड का स्क्वायर कर लूंगी, स्क्वायरिंग बोथ साइड्स, स्क्वायर करके मुझे क्या मिलेगा ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस 2ab cos थीटा इज इक्वल्स टू ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर माइनस 2ab cos थीटा। तो अभी हम क्या करेंगे, मैं ये सारे टर्म को राइट हैंड साइड से लेफ्ट हैंड साइड में ले आऊंगी, तो मुझे क्या मिलेगा ए स्क्वायर माइनस ए स्क्वायर जीरो, बी स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर जीरो, 2ab cos थीटा प्लस 2ab cos थीटा, सो आई विल गेट 4ab cos थीटा दैट इज इक्वल्स टू जीरो। फोर तो नंबर है, छोड़ो, a और b ये जीरो नहीं हो सकता क्योंकि ऐसा कुछ डाटा हमारे पास नहीं है, तो फिर हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं cos थीटा इज इक्वल्स टू जीरो। तो cos के टेबल में कहाँ पे जीरो होता है, थीटा इक्वल्स टू जब 90 डिग्री आएगा cos थीटा जीरो होगा, तो दिस इंप्लाइज दैट ए वेक्टर इज परपेंडिकुलर टू बी वेक्टर।